भाइयों, इस कार में कुछ अजीब गलत है। कार मालिक डर गया था। यह उसकी नई सेकंड हैंड कार है। घर पहुंचने के बाद उसने पाया कि इंजन केवल रात में ही शुरू हो सकता है, दिन में बिल्कुल भी नहीं। उसने मुझे टिप्पणियों के सेक्शन के माध्यम से पाया। चलो उसे मदद करते हैं कि क्या हो रहा है। कार में बैठो, चलो इसे आजमाते हैं। पहले शुरू नहीं हो रहा, फिर से कोशिश करो। शुरू नहीं हो रही। क्या आपको कारण पता है? एक नजर डालें। यह समस्या कार मालिक को आधे महीने से अधिक समय से परेशान कर रही है। मैंने बाहर स्पार्क प्लग बदला, थ्रॉटल को साफ किया, ऑन-ऑयल पंप को बदला और ऑन-ऑयल लाइन को साफ किया। इसका खर्च $3000 आया। समस्या हल नहीं हुई। जब उसने मुझसे संपर्क किया तो उसने कहा, क्या मैं इस बीमारी को ठीक कर सकता हूँ? मैंने कहा, समस्या नहीं। उसने कहा, इसे ठीक नहीं किया जा सकता तो मुझे क्या करना चाहिए? मैंने कहा, यह ठीक नहीं हुआ। मैंने यह कार खरीदी। ऐसी कठिन बीमारी अपने विचारों को सुलझाने के बाद इसे हल करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। दिन में शुरू नहीं हो सकती, रात में शुरू की जा सकती है। यह शायद वातावरण के तापमान से संबंधित है। मुझे शायद पता है कि क्या गलत है। आकर देखो। क्या आपने इस हिस्से को देखा है? इसे कार्बन कैनिस्टर सोलेनॉइड वाल्व कहा जाता है। चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं। इसे तोड़ें। आप इसे कर सकते हैं। फिर दोनों ट्यूब्स को जोर से खींचें। देखो, अब यहाँ एक कनेक्टर है। बहुत सरल। हमें बस इसे बाहर निकालना है। ये चीज अलग की गई थी। ये वास्तव में एक इलेक्ट्रॉनिक वाल्व है। पावर ऑन करने के बाद वाल्व खुलता है। दोनों सिरों पर वेंटिलेशन। बिजली कटने के बाद वाल्व बंद हो गया। दोनों सिरों पर कोई वेंटिलेशन नहीं है। जांचना बहुत सरल है। धीरे धीरे फूंक मारें। अगर यह हवा लीक करता है तो इसका मतलब है कि यह टूट गया है। सुने, मैंने अभी तक मेहनत नहीं की है। यह हिस्सा फट गया है। यह जरूर टूट गया होगा। तब हम समस्या का कारण जानते हैं। क्या इसे हल करना आसान नहीं होगा? पहले एक नया लेने के लिए जल्दी मत करो। बर्बाद हुए पैसे बचाओ। चलो इस सोलेनॉइड वाल्व को लेते हैं, इसे जमीन पर रखते हैं और इसे पीटते हैं। बस इतना ही। वाल्व को उसके मूल स्थान पर वापस लाया जा सकता है। ठीक है, चलो अगली बार फिर से जांचते हैं। देखो, अब यह लीक नहीं हो रहा है। अगला, हम इस वाल्व को कार में वापस डालेंगे। चलो देखते हैं कि क्या यह कार आग पकड़ सकती है। इसे स्थापित करना बहुत आसान है। पहले हम इसे 2 ट्यूबों में वापस डालते हैं, फिर इसे क्लिप में दबाते हैं। अंत में इस कनेक्टर को लगाते हैं। स्थापित करने के लिए अच्छा है। अब मैं कार में बैठूंगा और इसे शुरू करूंगा। देखो, क्या तुम इसे एक बार में शुरू कर सकते हो? अगर यह शुरू हो जाती है दोस्तों, कृपया मुझे लाइक दें, मेरा समर्थन करें। चलो ब्रेक लगाते हैं और शुरू करते हैं। सफलता कैसा है? क्या आपने इसे सीखा? मैं भाई टोंग हूँ। मेरे साथ चलो, हर दिन कुछ कार ज्ञान सीखो।